हेलो दोस्तों, सर्वहरि रोग आयुर्वेदिक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं हकीम ARG आज हम सभी तरह का सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया या पुराने से पुराने गले में खराश कितनों पुराना होगा उससे छुटकारा पाने के लिए बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि बताने जा रहा हूं दोस्तों, जो आपका घरेलू नुस्खा है और इस नुस्खे से आप अपने खांसी, एस्नोफिलिया से छुटकारा 100% मिल जाएगा। तो दोस्तों, सभी लोग जानते हैं अदरक अदरक आदि सभी लोग जानते हैं। और काली मिर्च जो मसाले में रोजाना प्रयोग में लाते हैं, उस काली मिर्च को 5 दाना काली मिर्च लेना है दोस्तों, और अदरक 50 ग्राम लेना है। इन दोनों सामग्री को किसी खल से इसको हल्का तोड़ करके बारीक कर लेना है दोस्तों, और इसको 250 ml पानी यानी 1 गिलास पानी में इसको उबाल देना है। जब 1/4 4 भाग में जब 3 भाग पानी बच जाएगा दोस्तों, तो इसको गरम गरम ही खाना खाने के बाद रोजाना अगर आप सुबह और शाम अगर इसको आप रोजाना पीते हैं तो आपका सर्दी, खांसी, एस्नोफिलिया या पुराने से पुराने गले में खराश, इन्फेक्शन किसी भी प्रकार का होगा तो इससे आपको 100% छुटकारा यानी कि आराम, फायदे मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इसको आप रोजाना सेवन करें और फायदे उठाएं। इससे आपको बहुत ही लाभकारी और गुणकारी, चमत्कारी आयुर्वेद का सबसे बहुत ही अच्छा नुस्खा माना गया है, जो ऐसे भी अदरक आदि गर्म तासीर के हैं और काली मिर्च, ये दोनों को आपस में मिश्रण और गर्म पानी में उबलने के बाद ये बहुत ही अच्छा काढ़ा बन जाएगा दोस्तों। और इसका अगर रोजाना आप सेवन करते हैं तो शरीर में और किसी भी प्रकार का अगर आपका ज्वाइंट पेन होगा या गठिया साटिका होगा या पेट में गैस, एसिडिटी, कब्ज किसी भी प्रकार का होगा तो इससे आपको बहुत ही अच्छा छुटकारा मिल जाएगा। ये सभी तरह का वात रोगों का अदरक आदि और काली मिर्च बहुत ही अच्छा रामबाण औषधि माना गया है। तो दोस्तों, आप इसको रोजाना सेवन करें और सभी तरह का रोगों से मुफ्त में इलाज पाइए। और मेरा सर्वहरि रोग आयुर्वेदिक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे जो भी मैं वीडियो बनाऊंगा, सभी तरह का शरीर में, बॉडी में जो भी आपका प्रॉब्लम है उससे आप कमेंट करके भेजें और मैं उस तरह का वीडियो आपके पास बना करके भेजूंगा और उससे आप लाभ उठा सकते हैं। ओके, थैंक्स, धन्यवाद।